ने छुट्टी लेने और समुद्र के तट पर जाने का फैसला किया। उन्होंने कुछ अच्छे समुद्र तटों के लिए ऑनलाइन देखना शुरू किया और एक समुद्र तट की तस्वीर को देखा। क्या आप ये समुद्र तट की तस्वीर को देखकर अनुमान लगा सकते हैं कि ये असली हैं या नकली हैं? आपका आंसर है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा और अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा। हवा बाई दिशा में बह रही है। समुद्र तट पर पेड़ों और झंडों को देखे, यहाँ तक कि जहाज भी सही दिशा में आगे बढ़ रहा है, लेकिन जहाज पर झंडा सही दिशा में उड़ रहा है।